फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा फोटो सेशन चल रहा है और मैं यहाँ पे फोटो खींच रहा हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मेरा फोन गिर गया। आज व्लॉग मैं शुरू कर रही हूँ। एंड मम्मी से कराऊंगी। एंड मम्मी करेंगी। फिर मीट कौन करेगा? दीदी। और आज कोमल कहाँ घूमने जा रही है? हम गाँव। कौन से गाँव? अंकुर विहार गाँव नहीं है। गाँव तो कौन सा? चंदौली, गनौली जा रहे हैं। आज फिर से हम तुम्हें कराएंगे गाँव की सैर विद 3 लेडीज। हाँ, 3 लेडीज। बहुत सारी लेडीज हैं। आगे देखना कौन सी लेडीज है, जेंट्स है। आगे तो रोड है। फ्रेंड्स, इस बरसाती नदी को देखकर आप आइडिया लगा सकते हो कि अभी दिल्ली और यूपी में कितनी बारिश हो रही है। और अभी हम जा रहे हैं अपनी फ्रेंड के फार्म हाउस में, जो कि है गनौली गांव में। तो फ्रेंड्स, वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिए। पूरी पिंडा वाली फीलिंग आ रही है। पिंड ही है ये। हाँ, वो ऐसा लग रहा है कि पिंड। वो पंजाब की पिंड था, ये यूपी का पिंड है। वो ये मिनी पंजाब आ गया ही। फ्रेंड्स, ये हरे हरे खेत कितने प्यारे लग रहे हैं। गांव का तो अपना एक अलग ही मज़ा है। मुझे तो गांव बहुत अच्छे लगते हैं। आपको कैसे लगते हैं गांव? फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी हम पहुंच गए हैं गनौली के फार्म हाउस में। फ्रेंड्स, इस फार्म हाउस की एक वीडियो मैंने पहले भी डाली हुई है, गांव की सैर। तो फ्रेंड्स, जिसने भी ये वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप लोग ज़रूर देखना। मिल गया ट्रैक्टर? हैं चीकू? ट्रैक्टर मिल गया? ट्रैक्टर अभी तो भर रहा है। ये उनका होगा। यहाँ स्विमिंग पूल भर रहा है और अभी हम इसमें नहाएंगे, स्विमिंग करेंगे। अच्छा, 2-3 जगह से लगा रखे पानी जल्दी भर जाए ताकि। लड्डू लड्डू, ओए गिर गया।
मेरा भाई तो मेरी जान है। धक्का लगा धक्का। चिपको इधर धक्का दे दे, इधर से दे धक्का। हाँ सही है। पीछे से चिकू, पीछे से धक्का दे, पीछे से। और फ्रेंड्स मैंक यहाँ पर कैमरा साफ करके सेट कर रहा है फोटोशूट के लिए। देख वर्जिश कराया यो मेरे तेरे कसरत कराया भैया सारी कराया देख के सारी करा सारी यू कराएगा अच्छा तो मुड़ा का करियो करे अभी करेगा जब से याद आएगी करो नहीं यहाँ पर मैंक शूट के लिए तैयार हो गया है। कमल, कैसा लग रहा है गांव में आके? अच्छा लग रहा है। अभी आएगी हवा। वो देखो स्विमिंग पूल में नहाने के लिए जा रहे हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा फोटो सेशन चल रहा है और मैं यहाँ पे फोटो खींच रहा हूँ। ये सब गोपियाँ नहा रही हैं और ये कान्हा जी हैं। ये कान्हा जी देख रहे हैं और ये सब गोपियाँ नहा रही हैं। फ्रेंड्स अब हम भी जा रहे हैं स्विमिंग पूल में नहाने के लिए। जाओ जाओ आराम से उतरो।
ये है हमारा असली फोटोग्राफर। ये आया है मगरमच्छ। ये डॉलफिश पीछे छिपकली। राजा अब गाना गाएगा क्या? मेरा यार हंस रहा है बारिश की जाए। कमल इधर मुंह करके, कमल इधर मुंह करके। हमको वही स्टार्ट नहीं आता, इसलिए हम बैठ बैठ के कर रहे हैं।
गाइस देखो स्विमिंग करना सिखा रहा हूँ। इस बॉल को लो, ऐसे रखो, ठीक है, ऐसे